नहीं हो पाया। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, ये सामने दिख रहा है आपको स्टेडियम, ये है जेएलएन स्टेडियम। और ये रहा अपना मतलब पैदल चलने वाला ब्रिज, और ये रहा तुम्हारा अक्षरधाम। तो यहाँ से कहीं एग्जिट करना पड़ेगा मुझे, कहीं ना कहीं। ये है द्वारका के लिए जाता है ये रूट, पर हमें तो द्वारका नहीं जाना है, हमें जाना है कहाँ, यहाँ पेट्रोल पंप पे। ओ तेरी, बहुत बड़ा ब्रेकर था यार, मतलब गाड़ी की पेज पोजीशन पे हिल रहे हैं भाई, इतने बड़े बड़े ब्रेकर हैं। गाइस आई वांट टू टेल यू, यहाँ से गुजर रही है ट्रेन और हम चलेंगे ट्रेन से भी फास्ट। देखते हैं कि ट्रेन फास्ट चलती है या हम, कौन फास्ट चलेगा भाई। अब देखो, और इस साइड है एयरपोर्ट, एयरपोर्ट वाला मतलब एयरपोर्ट के बैक साइड से मैं जा रहा हूँ। तो गाइस मैं जा रहा हूँ एयरपोर्ट से बैक साइड से, और ये ट्रेन मेरे आगे निकलती हुई, और यहाँ से मैं, और देखते हैं कौन पहुँचता है पहले। ट्रेन काफी स्पीड में है पर हमें नहीं होना है, और मजा आ गया ट्रेन के साथ। एकदम आगे रोड पे ध्यान रखो यार। राहुल क्या कर रहा है यार, आगे रोड पे ध्यान रखना यार। और ये मेरी स्पीड जाती हुई 120 से ऊपर, देखना है भाई 120, वाओ 120 से ऊपर चलेगी। और ट्रेन को मैंने पकड़ लिया, देखो स्टार्टिंग वाला दिख रहा है दोबारा, मतलब काफी तेज भगाया। अब ज्यादा रिस्क नहीं लेते, यहाँ से रोड टेढ़ी मेढ़ी है। अब चलेंगे अपने रास्ते, वो अपने गई रास्ते। बट मजा आया, बहुत ही अच्छा लगा। तुम्हारे भाई ने आज के लिए बस इतना ही शूट किया है, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, जो कि आई थिंक रिलेटेड टू ऑफिस होगा, क्योंकि अब ऑफिस जाना शुरू कर दिया है। थैंक यू एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।